वेलकम बैक टू द वीडियो। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप इंस्टाग्राम पर कोई रील अपलोड कर रहे हो, इंस्टाग्राम पे रील बना दी है हमने, रील साउंड निकाल के एडिट भी कर लिया या फिर ड्राफ्ट में भी डाल दिया, वहां तक साउंड आ रहा है, लेकिन जैसे आप अपलोड करते हो एंड साउंड गायब हो जाता है एक ही चुटकी में। अब ये प्रॉब्लम क्या है, आप इसे कैसे रिजॉल्व कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपसे यही डिस्कस करने वाला हूँ। बहुत ही सिंपल सा तरीका है, वैसे बहुत ही छोटी सी वीडियो होगी, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है बिना स्किप किए। करें स्टार्ट। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है राज, चैनल का नाम है अपकमिंग बॉल। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हिट द सब्सक्राइब बटन। वीडियो पसंद आए वीडियो को यस लाइक जरूर कर देना, चैनल को अभी कर दो सब्सक्राइब। बात कर लेते हैं प्रोसेस की, और उसके लिए आपको लेके चलता हूँ अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको मेरी मोबाइल फोन की स्क्रीन दिख रही है। बात हम सीधा प्रोसेस की करेंगे, इधर उधर नहीं करेंगे। मैं क्योंकि मुझे दिक्कत आई थी, मैंने तो रिजॉल्व कर ली थी और मुझे पता भी लग गया था भाई इसका रीजन क्या है। कोई कोई साउंड ऐसा होता है कि हम अगर उस पर अपनी वीडियो बनाते हैं या उस साउंड का नाम अपनी तरफ से देते हैं, भाई ये हमारा साउंड है, तो वो साउंड बिल्कुल म्यूट हो जाता है। क्या करते हैं हम लोग, साउंड निकालते हैं, उस पर वीडियो एडिट करते हैं एंड उसके बाद उसे अपलोड करते हैं, तो भाई हम किसी और का साउंड यूज कर रहे हैं, तो दिक्कत यहाँ आती है। अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपके डिवाइस में भी कोई दिक्कत है, जैसे आपने अपनी इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन को अपडेट नहीं किया है, तो प्ले स्टोर पे जाओ, क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन को अपडेट नहीं करते। कभी कभी इंस्टाग्राम के एंड से भी बग आ जाता है। किसी किसी के फोन में तो यूज दिस ऑडियो का भी ऑप्शन नहीं आता है। अगर आपके में नहीं आ रहा है तो पहले आप चेक करो कि आपने अपनी इंस्टाग्राम की जो एप्लीकेशन ऑप्शन से अपडेट किया है कि नहीं है। यहाँ पे आपको सिंपल प्ले स्टोर पे जाके इंस्टाग्राम लिखना है एंड आप चेक कर लो कि अपडेटेड है या नहीं है। रिजॉल्व ये रीइंस्टॉल अनइंस्टॉल करके भी हो जाती है। आप एक बार इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर लो, फिर उसे रीइंस्टॉल कर लो। दो सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिए। ये तो बहुत ही सिंपल है, मतलब ये बेसिक है। आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि दिक्कत क्या है। ओके, अपडेटेड नहीं है, सब कुछ है, आपने अपडेट कर लिया है। अब क्या दिक्कत है, अभी भी साउंड नहीं आ रहा है, तो भाई नॉर्मल सी प्रॉब्लम ये है। यहाँ से हम इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन पे चले जाते हैं। पहले आप जो भी रील बनाना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं कुछ सी रील पे चलता हूँ एंड मुझे जो भी साउंड यूज करना है मैं वो देख लेता हूँ। आवाज कम कर लेता हूँ कॉपीराइट की वजह से। एंड मुझे जैसे ये कोई भी एक साउंड, ओके, मुझे इस पर्टिकुलर वीडियो का साउंड यूज करना है, ये वाला। ओके, अब यहाँ से आपको यूज साउंड का ऑप्शन तो मुझे तो मिल रहा है क्योंकि मेरी एप्लीकेशन अपडेटेड है। अगर आपका नहीं है तो यहाँ पे अपडेट कर लेना। यहाँ से सबसे पहले आपको काम करना है, आपको इसे कर लेना है सेव। ये ऑडियो आपने कर ली सेव। अब इसको जैसे आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके एडिट करना चाहते हो तो एडिट कर सकते हो बहुत आराम से। अब आप जैसे इसे यूज करना चाहते हो तो यहाँ से सिंपल इसे यूज दिस ऑडियो करो। अब आपने इस पे बना ली वीडियो, फॉर एग्जांपल मैं इस पे ये वाली वीडियो बनाता हूँ। जो भी इसका साउंड है मैं वो बोल रहा हूँ एंड बोल के देख लूँगा सब कुछ। ओके, यहाँ पे चलो, वहाँ पे चलो, सिंपल मैंने बना ली। अब आप इसे यहाँ से सिंपल कर लो सेव। मैंने लिपसिंग कर ली है, मैंने बिल्कुल अच्छे से ऑडियो बना दी है एंड यहाँ से मैं इसे सेव कर लेता हूँ। ओके, सेव कर लिया। अब सेव, इसका साउंड तो नहीं आएगा, ऑब्वियसली नहीं आएगा, मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ, लेकिन आप अपलोड भी करोगे तब भी नहीं आएगा क्योंकि दिक्कत आती है। तो यहाँ से सेव कर लो। अब आपको क्या करना है, वापस आ जाओ। ओके, वापस आ गए, सेव इन ड्राफ्ट, हम ड्राफ्ट भी कर लेते हैं। एंड अब आपने सिंपल इसी ऑडियो पे चले जाओ। यही ऑडियो थी, इसे हम वापस से यूज करेंगे। यूज दिस ऑडियो एंड जो हमने इस पे अभी वीडियो बनाई थी लिपसिंग करके, आप उसे गैलरी से ले लो। गैलरी पे सबसे आगे आपको मिल जाएगी। यहाँ पे हम गैलरी में जाएंगे। ओके, यहाँ से हम गैलरी पे चले जाते हैं। हम चेक, यहाँ पे ये रही वो वीडियो, सेम ही वीडियो थी जो हमें वहां पे डालनी थी। हमने ऑडियो ऑलरेडी सिंक कर लिया लिपसिंग के साथ या जो भी कर लिया है। अब हम इसे सिंपल यहाँ से कर देते हैं नेक्स्ट, ऐड करके। अब आप देखना आपका जो ऑडियो है वो ऑडियो भी नहीं जाएगा एंड यहाँ पे आपको कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। यानी हम यहाँ से इसे कर देते हैं सिंपल प्रीव्यू एंड नेक्स्ट। सेम ऑडियो पे बिल्कुल हम यहाँ से जो भी कैप्शन लिखना चाहते हैं, जो भी लिखना चाहते हैं और टैग्स वैग्स लगाना चाहते हैं, हैशटैग वगैरह आप यहाँ पे लगा सकते हो एंड यहाँ से इसे सिंपल नेक्स्ट करोगे एंड आपकी जो वीडियो है वो साउंड के साथ अपलोड हो जाएगी। एंड 99% यही प्रॉब्लम होती है एंड इसी से ये रिजॉल्व हो जाएगी एक चुटकी में, सिंपल। अगर तब भी नहीं होती है ना, आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आ रही है, तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से मैं इसे सेव ड्राफ्ट कर लेता हूँ। आप जाओ इंस्टाग्राम पे। ओके, एंड जब भी आपको कोई दिक्कत आती है, जैसे मैं ऑलरेडी बता रहा हूँ, आप सिंपल इंस्टाग्राम को रिपोर्ट करोगे, भाई ये दिक्कत है। एंड यहाँ से रिपोर्ट कैसे करोगे, आप लेफ्ट बॉटम में आपकी प्रोफाइल का आइकन है, इस पर टैप करो। राइट टॉप कॉर्नर पे ये जो 3 लाइन है इस पर टैप आपको करना है। यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स पे। जैसे आप जाओगे यहाँ पे आपको हेल्प का एक ऑप्शन मिलेगा। सबसे ऊपर ऑप्शन मिल जाता है रिपोर्ट अ प्रॉब्लम। आपको सिंपल रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे टैप करना है। इसके बाद ओके नहीं ऑफ करो एंड रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे करो टैप। एंड जो मैं यहाँ लिखूंगा आप सिंपल वही लिख देना, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जो भी यहाँ लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट आप ले लेना। जो भी रील की दिक्कत आ रही है आपको कि भाई उसे रील पे मुझे दिक्कत आ रही है, साउंड नहीं आता, आप यहाँ पे लिख देना सिंपल टीम इंस्टाग्राम को, हाय टीम इंस्टाग्राम, माय इंस्टाग्राम ऐप इज अप टू डेट एंड
I have done every possible thing or every possible setting that can avail sound in reel after uploading. Please help me to fix this issue. Thanks. and आपको यहाँ से इसे कर देना नेक्स्ट. जैसे आप नेक्स्ट करोगे, जैसे आप नेक्स्ट करते हो, ओके, एंड सेंड दिस रिपोर्ट. थैंक यू, सेंड हो गई है. अब जल्दी से जल्दी आपको मैक्स विद इन 24 to 48 आवर्स में आपको एक रिप्लाई आएगा इंस्टाग्राम के एंड से, एंड आपका एक अपडेट आ जाएगा इंस्टाग्राम की ही एप्लीकेशन का. आप सिंपल उसे अपडेट कर लेना, उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो जाएगी. सिंपल, बहुत ही आसान सा प्रोसेस था. आई होप आपको पता चल गया होगा. एंड उसी के साथ साथ आई होप आपको वीडियो भी पसंद आई होगी. इफ यस, गिव इट अ थम्स अप. चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, हिट द सब्सक्राइब बटन. थैंक यू सो मच.